टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि सब लोग अच्छे से होंगे। तो दोस्तों ये देखिए हमारे गाड़ी में क्या लोड होता है, मिट्टी लोड हो रहा है। और यहाँ पर देखिए, और ये पूरा सोसाइटी पूरा एकदम VIP वाला है। ये देखिए जो मालूम है जूहू सोसाइटी में पड़ता है ये सब पूरा। दोस्तों अभी हमारा गाड़ी लोड हो चुका है और अभी खाली होगा मुंबई के मिलिट्री कैंप में। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। फाइनली गाइस हमारा गाड़ी खाली हो गया और छुट्टी भी हो गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। क्योंकि आपको एक चीज़ और दिखा देते हैं, दरिया बैक वाले कैमरे से।